हाय फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस नए वीडियो में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे इस एजी क्लास 100 सिरप के बारे में और टोरेक्स जूनियर सिरप के बारे में। तो आप इस वीडियो को अंतिम तक जरूर देखें ताकि आपको इसकी पूरी जानकारी मिल सके। और अगर आप इस चैनल के ऊपर पहली बार आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल का बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको मिल सके। तो फ्रेंड्स, आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अगर आपके बच्चे को सर्दी खांसी की समस्या रहती है और अगर आपके बच्चे की एज 1 ईयर से ऊपर है तो आप इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए जानते हैं इस सिरप के बारे में। ये कौन सी ब्रांड के बनाई हुई प्रोडक्ट है, इसकी एमआरपी क्या है, इसके अंदर कौन कौन से मॉलिक्यूल का इस्तेमाल किया गया है इसके बारे में, और फिर जानेंगे कि इसका यूज किस प्रकार से करना है ताकि बेटर रिजल्ट मिल सके। तो फ्रेंड्स, आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करेंगे इस एजी क्लास 100 सिरप के बारे में। तो ये एपेक्स की बनाई हुई बहुत ही शानदार प्रोडक्ट है। एपेक्स लेबोरेटरीज प्राइवेट लिमिटेड की बनाई हुई प्रोडक्ट है। इसकी प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस 63 रुपीज़ है और ये 30 ml के एक पैक में आती है। यहाँ पे इसके अंदर के मॉलिक्यूल की बात करें तो इसके अंदर एजिथ्रोमाइसिन का इस्तेमाल किया गया है जो कि 5 ml में 100 mg मिलती है। एजिथ्रोमाइसिन की बात करें तो यहाँ पे इसके अंदर की बोतल को देखें तो इसके अंदर की बोतल जो है वो कांच की पैकिंग में आती है। कांच की बोतल इसके अंदर होती है इस प्रकार की। तो जब भी आप इस सिरप का इस्तेमाल करें तो आप इसे अच्छे से रखें भी ताकि ये टूट न जाए। दूसरी सिरप की अगर हम बात करते हैं तो वो है टोरेक्स जूनियर और ये टर्क फार्मा की बनाई हुई एक बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है। यहाँ पे इसके अंदर के मॉलिक्यूल की बात करें तो इसके अंदर डेक्सामेथोसोन हाइड्रोब्रोमाइड का इस्तेमाल किया गया है और क्लोरफिनालमिन मेंटेट का इस्तेमाल किया गया है और यहाँ पे फिनाइल एफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड का भी इस्तेमाल किया गया है जो कि सर्दी खांसी की समस्या में बहुत ही बढ़िया ढंग से काम करती है। इसके अंदर के मॉलिक्यूल की मात्रा की बात करें तो यहाँ पे पर 5 ml में डेक्सामेथोसोन हाइड्रोब्रोमाइड जो है वो 10 mg मिलती है। क्लोरफिनालमिन मेंटेट जो है वो 2 mg मिलती है और इसकी प्राइस की अगर हम बात करें तो इसकी प्राइस 45 रुपीज़ है और ये 60 ml के पैक में आती है। ये बहुत ही बढ़िया ढंग से काम करती है। अगर आपके बच्चे को सर्दी खांसी की समस्या होती है तो उसमें बहुत ही बढ़िया ढंग से काम करती है। आइए देखते हैं कि इसके अंदर किस प्रकार की बॉटल होती है। तो इसके अंदर प्लास्टिक की बोतल होती है जो कि इस प्रकार से है और इसके अंदर जो मॉलिक्यूल मिलाया गया है वो बहुत ही बढ़िया मॉलिक्यूल है। तो अगर आपके बच्चे 1 ईयर से एबव हैं और अगर आपके बच्चे को सर्दी खांसी की समस्या होती है तो वहाँ पे आप इन सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये दोनों सिरप जो है ये 1 ईयर एबव से लेकर 5 ईयर तक के बच्चों में इस्तेमाल किया जाता है और इनके हर एज की अब बच्चों को अलग अलग डोज दिए जाते हैं इसके। तो जब भी आप इन सिरप का इस्तेमाल करें तो इसके डोज के लिए आप अपने डॉक्टर की भी सलाह जरूर लें कि इसकी डोज क्या होती है, क्योंकि आपके बच्चे की वेट और एज के अनुसार से ही इसका डोज दिया जाता है। तो अगर आपके बच्चे को सर्दी खांसी की समस्या रहती है तो आप इन सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये था टोरेक्स जूनियर और एजी क्लास 100 mg सिरप के बारे में एक छोटी सी वीडियो, छोटी सी जानकारी। मुझे उम्मीद है ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा लोगों को इसकी जानकारी पहुंच सके। और अगर आप इस चैनल के ऊपर पहली बार आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल का बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको मिल सके। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को अंतिम तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो। धन्यवाद दोस्तों।